रिमेनिंग स्टूडेंट विल ज्वाइन द क्लास क्विक फास्ट. ओके सो लेट स्टार्ट द लेक्चर बाय शेयर द स्क्रीन. Okay, today we will discuss about the next part of the next unit, that is the sequential circuit related to the flip flop. लास्ट क्लास में अपन स्टडी कर रहे थे कि कॉम्बिनेशनल सर्किट्स कौन से हैं. कॉम्बिनेशनल सर्किट्स में अपन स्टडी करा अर्थमेटिक लॉजिक सर्किट जिसमें विच इंक्लूड द हाफ एडर फुल एडर हाफ सब्ट्रैक्टर फुल सब्ट्रैक्टर फुल सब्ट्रैक्टर. नेक्स्ट वी विल डिस्कस अबाउट द डिकोडर and the multiplexer and the demultiplexer. Today we will discuss the next part of the digital electronics, that is the sequential circuit. Sequential circuit basically focused on the flip-flop. Flip-flop important hai, exam ke point of view se important hai beta. Aur exam mein generally is pe se question 100% aata hi hai. So flip-flop important hai, thoda carefully isko understand karna. So flip-flop, the first point is that in combinational circuit, present output is depend upon only the present input, not depend upon the previous value input. That is, it does not consist any type of memory element. ये मैं तुम्हें पहले भी previous class में बता चुका हूँ कि difference between the combinational circuit and the sequential circuit. So in case of combinational circuit, it will not consist any type of memory element. That means the present output is depend upon the present input. But in case of sequential circuit, it will consist the memory type element. That means the present output is depend upon the present input. Present output is depend upon present input as well as past values. Okay. So in case of sequential circuit, it will be consist the memory element. So sequential circuit consists memory element and combinational circuit will not consist any type of memory element. That is the basic difference between the combinational circuit and the sequential circuit. Okay. Next one point is the in sequential circuit flip flop is using as a memory element. That is the important point. The flip flop is working as an a memory element in sequential circuit. Okay. So sequential circuit basically firstly focus on the flip flop because flip flop is working as an a memory element for sequential circuit. ओके नेक्स्ट इज द फ्लिप फ्लॉप इज ए वन बिट मेमोरी एलिमेंट. जैसे मेमोरी एलिमेंट अपन इंट्रोड्यूस करा दैट इज रिलेटेड टू सीक्वेंसर सर्किट एंड द सीक्वेंसर सर्किट विल कंसिस्ट द फ्लिप फ्लॉप वेयर द फ्लिप फ्लॉप इज ए वन बिट मेमोरी एलिमेंट. ये कितने बिट का मेमोरी एलिमेंट है दैट इज द वन बिट सिंगल बिट मेमोरी एलिमेंट इज दैट इज द फ्लिप फ्लॉप. ओके फ्लिप फ्लॉप इज नोन एज द लैच. फ्लिप फ्लॉप इज ऑल्सो नोन एज द लैच बिकॉज इट होल्ड्स और लैच contents of previous level of signal contents will be changed at each clock pulse. अब इसको ऐसे समझो in case of flip flop it is also working as an latch because it hold or latch the contents of previous level of signal contents will be changed at each every clock pulse. Flip-flop are age triggered. अब जैसे इसमें समझो, the flip-flop basically operated or working at each pulse. जैसे square pulse है, ठीक है, pulse की form है. और during the pulse, इस pulse के duration में it will hold or latch. It will hold or latch the content of previous level. मतलब इस duration में ये क्या रखेगा? Previous value को hold करके रखेगा या latch करके रखेगा, ठीक है? तो इस केस में क्या रहेगा कि द प्रीवियस वैल्यू होल्ड है या लैच है दैट मींस इट विल कंसिस्ट द पास्ट वैल्यू. प्रीवियस वैल्यू दैट मींस द पास्ट वैल्यू. अब ये पास्ट वैल्यू को होल्ड कर रहा है लैच कर रहा है दैट मींस इट इज वर्किंग एज ए मेमोरी एलिमेंट. ओके जैसे ही नेक्स्ट पल्स आएगी तो नेक्स्ट पल्स में ये दूसरे वाले पार्ट को होल्ड करेगा दूसरे वाले पार्ट के लिए वर्क करेगा. सो अल्टीमेटली इट विल बी वर्क एज अकॉर्डिंग टू द पल्सेस. Estimation and predictive modeling. So,
Okay. Okay, next PPT will discuss about the types of flip-flop. So there are the five types of flip-flop. First one is the SR flip-flop. Second one is the D flip-flop. Third one is the JK flip-flop. And next is the T flip-flop. And the last, that is the master slave JK flip-flop. Set reset flip-flop. SR flip-flop basically known as the set reset flip-flop. D type flip-flop is also known as the delay flip-flop. JK flip-flop is also known as the simply JK flip-flop. Okay, and the next is the after toggle flop, the next is the master slave JK flip flop. So basically there are the two category of flip flop. First one is the synchronous flip flop. Clock pulse is not applied. Second one is the synchronous flip flop where the clock pulse is applied. So basically there are the two category of the flip flop. First one is the asynchronous flip flop, where the clock pulse is not applied. Second one is the synchronous flip-flop, where the clock pulse is applied. Basically, the clock pulse ka kya use hai? To create or to generate or to achieve the next state. Agar flip-flop ki stage agar apne ko change karni hai, toh us case mein kya jarurat padegi? Clock pulse ki. So, in case of asynchronous flip-flop, the clock pulse is not applied. Whereas, in case of synchronous flip-flop, the clock pulse will be present or applied. Okay, so basically there are the five types of flip flop. Important है flip flop. Exam में 100% इसका question put on होता है. तो एक-एक करके अपन flip flop की study करना start करते हैं. So first one is the set reset flip flop. SR flip flop or the set reset flip flop. ठीक है. As we know that the working of bistable multi vibrator where the two transistor 1 and transistor 2 are in on or off mode simultaneously. Basically the SR flip-flop hai wo kis pe depend karega ya kis pe uski uski working ko apan define karenge, that is related to the operation of bistable multivibrator. Kaun sa kis type ka multivibrator kaam mein lenge? Bistable multivibrator, where the two transistor 1 and 2 are in on or off mode simultaneously. Ab jaise is PPT mein iski working ko study upon karte hain, that is working of the bistable multivibrator. Ab multivibrator ka thoda sa brief introduction de deta hu. Multivibrator, that means the, jaise naam se indicate hai, multiple vibration. Okay, multiple vibration, that means the multiple clocks are generated and the clocks are in the rectangular waveform. Hai na, clocks kis form mein rahengi? Rectangular waveform mein. Okay. So that is creating the rectangular pulses by using a multiple vibrator. Okay, and the condition and the working of the bistable multi vibrator is defined by using this circuit. Ab is circuit mein apan focus kar rahe hain, is circuit ko apan dekhte hain, sabse pehle study kar rahe hain. तो सर्किट में क्या है, तो ट्रांजिस्टर है, दो ट्रांजिस्टर है, ट्रांजिस्टर 1 ये रहा, ट्रांजिस्टर 2 ये रहा. ठीक है, वीसीसी अपन बायस वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं ट्रांजिस्टर की वर्किंग कंडीशन के लिए, वीसीसी अप्लाई कर रहा हूं. ट्रांजिस्टर 1 का आउटपुट क्या है, क्यू बार है.
आउटपुट ट्रांजिस्टर 2 का आउटपुट क्या है, क्यू है, ठीक है। आउटपुट आरसी के थ्रू किससे कनेक्टेड है, वीसी से। ट्रांजिस्टर 1 का आउटपुट आरसी के थ्रू किससे कनेक्टेड है, वीसीसी से। बेस का रेजिस्टेंस क्या, आरबी है, इसका बेस रेजिस्टेंस आरबी है, ओके। अब इसका अरेंजमेंट देखें अपन, तो इसके अरेंजमेंट में क्या है, एक्चुअली ट्रांजिस्टर 1 का जो आउटपुट है वो एक्चुअली किससे कनेक्टेड है, इसके इनपुट से, ट्रांजिस्टर 2 के इनपुट से। और सिमिलर वे में ट्रांजिस्टर 2 का जो आउटपुट है वो एक्चुअली किससे कनेक्टेड है, ट्रांजिस्टर 1 के इनपुट से, ठीक है। सो ये किस फॉर्म में कनेक्टेड है, एक दूसरे, ट्विस्टेड फॉर्म है। ट्विस्टेड फॉर्म में कैसे है कि एक का आउटपुट दूसरे के इनपुट में है, दूसरे का आउटपुट पहले के इनपुट में है। इज इट क्लियर? सो दैट इज वर्किंग। अगर इस पोजीशन या इसके कनेक्शन से एक्चुअली अपन क्या क्रिएट करते हैं, मल्टीपल वाइब्रेशन, मल्टीपल आउटपुट, ऑन ऑफ कंडीशन, ऑन ऑफ साइमल्टेनियसली अपन उसमें क्रिएट करते जाएंगे। एक तो चीज ये रही इसकी। दूसरी स्पेशलिटी क्या है इसमें, दूसरी बड़ी एक स्पेशलिटी है इस मल्टी वाइब्रेटर वाले सर्किट में, कि एक ट्रांजिस्टर ऑन है तो दूसरा ट्रांजिस्टर क्या रहेगा, ऑफ कंडीशन में, और पहला अगर ऑफ है तो दूसरा क्या रहेगा, ऑन कंडीशन में। तो एट ए टाइम एक ऑन कंडीशन में रहेगा और दूसरा किसमें रहेगा, ऑफ कंडीशन में, ठीक है। ऑन कंडीशन को ट्रांजिस्टर में अपन कैसे दिखाते हैं, सैचुरेशन मोड में या एक्टिव मोड में। ऑफ को कैसे अपन लिखते हैं, उसमें कट ऑफ मोड में, ठीक है। सैचुरेशन मोड, कट ऑफ मोड, ऑन मोड, ऑफ मोड, ठीक है। ऑन मोड में कैसे ट्रांजिस्टर वर्क करता है, एज ए शॉर्ट सर्किट की तरह। ऑफ मोड में अपन उसको कैसे काम में लेते हैं, एज ए ओपन सर्किट की तरह, ठीक है। इज इट क्लियर? अब देखो अपन इसके ऑपरेशन को एक एक पॉइंट से स्टडी करना स्टार्ट करते हैं। इनिशियली ट्रांजिस्टर 1 क्या है, ऑन कंडीशन में है, ट्रांजिस्टर 2 क्या है, ऑफ कंडीशन में, ठीक है। ये ट्रांजिस्टर 1 क्या ऑन कंडीशन में है और ट्रांजिस्टर 2 क्या है, ऑफ कंडीशन में। तो ट्रांजिस्टर क्यू बार क्या हुआ, 0, और क्यू क्या हो गया, 1, ठीक है। ओपन सर्किट है, ओपन सर्किट होते ही ये, जैसे अगर ट्रांजिस्टर 2 ओपन सर्किट है, समझ लें, ट्रांजिस्टर 2 ओपन सर्किट है तो करंट यहां से कोई फ्लो नहीं करेगी। करंट फ्लो नहीं करेगी तो क्यू पे कितना वोल्टेज आ जाएगा, ये वीसीसी। क्यू पे कितना वोल्टेज आ जाएगा, वीसीसी। और वीसीसी का मतलब क्या होता है, हाई। हाई का मतलब क्या रहेगा, लॉजिक 1, तो क्यू पे क्या आ गया, 1। आई बात समझ में? अब जैसे ये अगर जैसे क्या है, ट्रांजिस्टर 1 ऑन केस में, ऑन केस में मतलब ये शॉर्ट सर्किट की तरह, शॉर्ट सर्किट का मतलब क्या है, इसमें सारी की सारी करंट फ्लो कर जाएगी, है ना। शॉर्ट सर्किट का मतलब सारी की सारी करंट फ्लो है, और शॉर्ट सर्किट के अक्रॉस अगर अपन पोटेंशियल डिटरमाइन करें तो पोटेंशियल वहां क्या आता है, 0, लो लेवल, ठीक है। तो इस पर पोटेंशियल क्या आ जाएगा, 0। मतलब इसको इस तरह से समझना है, अगर कोई ओपन सर्किट है, ऑफ कंडीशन है, तो उस पर आउटपुट पोटेंशियल हाई रहेगा। कोई शॉर्ट सर्किट है, उसमें अगर पोटेंशियल उसका आउटपुट में नहीं है तो वो लो लेवल रहेगा। लो लेवल को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, 0 से। हाई लेवल को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, 1 से। इज इट क्लियर? ओके। सेकंड है, इफ ट्रिगर पल्स इज अप्लाई एट द बेस ऑफ ट्रांजिस्टर 2, देन ट्रांजिस्टर 2 इज गोइंग इन ऑन स्टेट एंड ट्रांजिस्टर 1 विल बी ट्रांसमिटेड इनटू द ऑफ स्टेट। अब इसकी एक और स्पेशलिटी क्या है कि बाय द वे जो ऑफ कंडीशन में चल रहा है, ऑफ कंडीशन में कौन सा चल रहा है, ट्रांजिस्टर 2 वाला, है ना। ट्रांजिस्टर 2 के अगर बेस पे कोई ट्रिगर पल्स दे दें तो ट्रिगर पल्स देते ही ये ऑफ कंडीशन से कहां जाना चालू कर देगा, ऑन कंडीशन में। अगर इसके बेस पे या इसके इनपुट पे अपन को कोई ट्रिगर पल्स दे दें यहां वाले बेस पे, तो ये एक्चुअली ट्रांजिस्टर को किस मोड में लाना स्टार्ट कर देगा, ऑन कंडीशन में। और अगर ये ऑन कंडीशन में आएगा, है ना, समझना इसको, अगर ये ऑन कंडीशन में आ गया तो यहां पे क्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, 0, और ये वाला 0 किधर चला जाएगा, इस ट्रांजिस्टर 1 के इनपुट में या इसके बेस में। तो ये इसको क्या किस मोड में लाना चालू कर देगा, ऑफ कंडीशन में। आई बात समझे? तो ये तो चला गया ऑन कंडीशन में और ये किस में चला गया, ऑफ कंडीशन में, ठीक है। सो ट्रांजिस्टर 1 किस में चला गया, ऑफ कंडीशन में। ट्रांजिस्टर 2 किस में चला जाना स्टार्ट हो गया, ऑन कंडीशन। ऑफ कंडीशन में तो क्या हो गया, क्यू बार की वैल्यू 1 आ गई, ऑन कंडीशन है तो क्यू की वैल्यू क्या हो गई, 0 हो गई। बात आई समझ में? तो अल्टीमेटली रिजल्ट क्या निकलेगा इसका, कंक्लूड करूं मैं इसको मल्टी वाइब्रेटर को, तो क्या रहेगा, दो ट्रांजिस्टर का कॉम्बिनेशन लेते हैं अपन इसमें, ठीक है। एक का आउटपुट पहले के इनपुट में, दूसरे का आउटपुट पहले का आउटपुट दूसरे के इनपुट में, दूसरे का आउटपुट पहले के इनपुट में, ट्विस्टेड फॉर्म में कनेक्शन रहेगा। दो ट्रांजिस्टर है, एक ऑन में रहेगा, एक ऑफ में रहेगा, ठीक है। जैसे ट्रिगर पल्स अप्लाई करेंगे ऑफ वाले के लिए, ऑफ में जो ट्रांजिस्टर चल रहा है उसके बेस पे अपन ट्रिगर पल्स अप्लाई करेंगे, तो ऑफ वाला तो किसमें जाना स्टार्ट हो जाएगा, ऑन वाले में, और जो दूसरा ऑन में था वो किसमें जाना स्टार्ट कर देगा, ऑफ कंडीशन में।
तो कंक्लूजन क्या निकला कि व्हेन द ट्रिगर पल्स इज अप्लाइड द स्टेट ऑफ द बायस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर विल बी चेंज. जैसे ट्रिगर पल्स चलाई तो जो ऑफ में था वो ऑन में हो गया, जो ऑन में था वो ऑफ में चला गया, पर एट ए टाइम एक ऑन में रहेगा और एक ऑफ में रहेगा, ये इसकी कंडीशन है. इज इट क्लियर? ओके. नाउ टू कंट्रोल द बिट क्यू इन द लैच एडिंग टू इनपुट सेट एंड रीसेट. अब यहाँ सेट और रीसेट पॉइंट को अपन कनेक्टेड करें, सेट रीसेट पॉइंट को कनेक्ट करें, तो उस केस में क्या आएगा? केस फर्स्ट, व्हेन सेट इक्वल्स टू 1 रीसेट इक्वल्स टू 0, दैट इज द सेट और स्टेबल स्टेट. सेट और स्टेबल स्टेट, जैसे अब यहां देखो इस वाले सर्किट में, इस वाले सेट पोजीशन को अपन ने यहां कनेक्ट करा, रीसेट वाले पोर्ट को यहां पे कनेक्टेड करा, आउटपुट Q और Q बार लिए, दो ट्रांजिस्टर T1 और TX1 एंड द TX2 अपन ने कंसीडर करा. अब इसमें देखना कि हाई, अगर सेट की वैल्यू 1 है और रीसेट की वैल्यू 0, यानी सेट को अपन ने रखा हाई लेवल पे, रीसेट को अपन ने रखा 0 लेवल पे, तो हाई से हाई एस दैट मींस द सेट इक्वल्स टू 1 ट्रांजिस्टर 1. अब ट्रांजिस्टर 1 के बेस पे अपन ने हाई रख दिया, तो ट्रांजिस्टर 1 तो किस में चालू हो गया? ऑन कंडीशन में. ठीक है, ऑन कंडीशन में तो क्यू बार पे क्या आ गया? 0. ठीक है, और ट्रांजिस्टर 2 किस में रहेगा? ऑफ कंडीशन में. ऑफ कंडीशन में क्यू की वैल्यू क्या रहेगी? 1. इज इट क्लियर? तो when the set equals to 1, reset equals to 0, that means Q bar equals to 0 and Q equals to 1. Is it clear? So S is also connected to Q. When the set equals to 1, so Q equals to 1. That is the first case, first condition. When the set terminal is 1, so that the Q equals to 1. Clear? Okay. Next case लिया अपने. Next case में गया, set को 0 करा, reset को 1 करा. अब उल्टा करा अपने. इसमें आप करा क्या, अपन ने सेट को तो करा 0, रीसेट को करा 1. रीसेट को 1 करते ट्रांजिस्टर 2 किस में आएगा? ऑन कंडीशन में. ट्रांजिस्टर 1 किस में रहेगा? ऑफ कंडीशन में. अब ट्रांजिस्टर 2 ऑन कंडीशन में, तो Q क्या हो गया? 0. Q बार क्या हो गया? 1. सो Q इक्वल्स टू 0 एंड Q बार इक्वल्स टू 1. हाई द वैल्यू ऑफ रीसेट फोर्सेस ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर 2 इन द ऑन स्टेट, सैचुरेशन मोड कहते हैं इसको. सो Q इक्वल्स टू 0 बाय ट्रांजिस्टर T1 इन द ऑफ स्टेट, दैट मींस द Q बार इक्वल्स टू 1. सेकंड केस क्लियर हुआ. थर्ड केस क्या है? व्हेन द S इक्वल्स टू 0 R इक्वल्स टू 0 इनएक्टिव मोड. इस केस में क्या होगा? इनएक्टिव, दैट इज इट इज इनएक्टिव नो चेंज कंडीशन इन विद द सर्किट लैचेज इन द लास्ट स्टेज. इसका मीनिंग क्या है? अगर सेट को भी जीरो कर दें, रीसेट को भी जीरो कर दें, तो जो उनकी स्टेट्स या पोजीशन बनी हुई है वो उसी में रहेंगे. जो जैसे कोई ट्रांजिस्टर पहले ऑन में था, ट्रांजिस्टर 2 ऑफ में था, अपन सेट और रीसेट दोनों पे 0-0 दे रहे हैं, तो जो ऑन बना है वो ऑन ही बना रहेगा, जो ऑफ बना वो ऑफ ही बना रहेगा. यानी नो चेंज कंडीशन, उसकी कंडीशंस में कोई भी चेंजेस नहीं आएंगे. सो द इनएक्टिव और द नो चेंज कंडीशन इन विच द सर्किट लैचेस, लैचेस दैट मींस द होल्ड, वो होल्ड करके रहेगा इन द लास्ट स्टेज. जो लास्ट स्टेज मतलब जो पहले ऑन बना हुआ था वो ऑन ही बना रहेगा, जो पहले ऑफ बना हुआ था वो ऑफ ही वाली कंडीशन में बना रहेगा. इज इट क्लियर? अब एक और इंपॉर्टेंट कंडीशन है, फोर्थ वाली. व्हेन द सेट इक्वल्स टू 1 एंड द रीसेट इक्वल्स टू 1, इसको अपन क्या कहते हैं? रेस अराउंड कंडीशन या रेस कंडीशन. इट इज आल्सो नोन एज द रेस अराउंड कंडीशन इन विच द बोथ ट्रांजिस्टर विल ट्राई टू गेट सैचुरेशन और ऑन स्टेट. अब इसका क्या मीनिंग है? जैसे इसमें देखें, अगर सेट और रीसेट दोनों पे 1 दे दें, सेट और रीसेट दोनों पे 1 दे दें, तो ट्रांजिस्टर 1 भी ट्राई क्या करेगा? ऑन कंडीशन में जाने के लिए. ट्रांजिस्टर 2 भी क्या करेगा? ऑन कंडीशन में. समझो, तो दोनों ट्रांजिस्टर में क्या लेगी कंडीशन? क्या रहेगी? रेस की कंडीशन रहेगी, और दोनों ही ट्राई क्या करेंगे? कि दोनों ही ऑन कंडीशन में है. इज इट क्लियर? सो दैट इज नोन एज द रेस अराउंड कंडीशन. ठीक है, हमें दोबारा इसको रिपीट कर रहा हूं, कंक्लूड कर रहा हूं. When set equals to 1, reset equals to 0, that means Q equals to 1 and Q bar equals to 0. ठीक है, दूसरी कंडीशन क्या है? Set equals to 0, reset equals to 1, that means the Q equals to 0 and Q bar equals to 1. थर्ड क्या कंडीशन है? When set equals to 0, reset equals to 0, that is known as the no change condition or inactive condition. लास्ट फोर्थ वन क्या है? When set equals to 1, reset equals to 1, that means the race around condition. Race around condition, that means that both are try to get the saturation or the on condition. ठीक है, आज अपन इतने ही पढ़ते हैं, बाकी अपन नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे. ठीक है, नेक्स्ट क्लास में अपन इसके लॉजिक डायग्राम और इसकी ट्रूथ टेबल का डिस्कशन करेंगे. अभी किसी को डाउट्स हो तो वो मुझसे डिस्कशन कर सकता है.
इस क्लास के रेस्पेक्टिव किसी को कोई डाउट्स आ रहे हो तो वो अभी मुझसे आप डिस्कशन कर सकते हो, है ना। 5 मिनट का है, 5-10 मिनट का जो क्लास के बाद है ना, ये टाइम डिस्कशन का रहेगा। तो किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम आ रही हो, कोई डिस्कशन में कोई दिक्कत हो, तो वो मुझसे अभी डिस्कशन कर सकता है। ठीक है, ओके। और मैं पूछ रहा था, आप लोगों ने ये पीडीएफ इसकी डाउनलोड करी, जो मैंने पीडीएफ आप लोगों को बताई हुई है, बुक्स में बताई थी ना, मॉरिस मैनो बताई थी, आरके जैन थी, आरपी गौर थी, ये 2-3 बुक्स मैंने आपको बताई हुई है, आपने ये अपलोड करी क्या, डाउनलोड करेंगे, सॉरी। कौन है आपके क्लास में, क्लास इंचार्ज कौन है? प्राची बिरला, प्राची अपना म्यू को इसको इस माइक को ऑन करो। प्राची, यस सर। हाँ, मैं ये पूछ रहा हूँ बेटा, ये बुक्स मैंने जो बताई हुई है वो आपने डाउनलोड करी क्या, पीडीएफ उनके? हेलो सर, योर वॉइस ब्रेकिंग। मैं ये कह रहा हूँ, जो बुक्स मैंने आप लोगों को बताई हुई थी वो बुक्स आपने डाउनलोड करी क्या बेटा, पीडीएफ उनका? यस सर। ओके, ठीक है। आपने पीपीटी डाउनलोड करी, जो पीपीटी मैंने गूगल क्लासरूम पर डाली हुई है लेक्चर से रिलेटेड? हाँ सर, देखी थी। हेलो, ठीक है ना। तो अब ये करना है बेटा कि जो जो मैंने बता रखे हैं ना नोट्स आप लोगों को, उन नोट्स के पीपीटी को आप डाउनलोड करो, ठीक है। वीडियो जो लेक्चर बता रखे हैं, उन वीडियो लेक्चर को आप वो करो, है ना, उनको सुनो, ठीक है। जो पीपीटी बना रखी है वो पीपीटी जस्ट लाइक नोट्स ही आपके, वो काम आ जाएंगी, वो नोट्स की तरह ही वर्क कर जाएंगी आपके लिए, है ना। एक्सरसाइज यहाँ करनी है अपने को, क्योंकि क्वेश्चन की एक्सरसाइज बहुत ज्यादा जरूरी है। तो एक्सरसाइज करने के लिए अपने को क्या करना रहे, एक्सरसाइज करने के लिए अपने को क्या करना रहेगा कि जो भी उसमें सॉल्व एग्जाम्पल है उनको सॉल्व करना रहेगा, ठीक है। तो जो भी कहीं प्रॉब्लम आ रही है आप मुझसे डायरेक्टली उसमें डिस्कशन कर सकते हो।